अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक चीज़ का सलूशन बताने लगा हूँ और एक ऐसा सॉफ्टवेयर बताऊँगा जिसकी मदद से आप उस चीज़ को बिल्कुल फिक्स कर लेंगे। तो अभी एक टॉपिक है जिस पे बहुत ही मसला कर रहा है। लोगों के कंप्यूटर में बहुत से दोस्त हैं जिनके कंप्यूटर्स में मसला कर रहा है। वो है कि वॉल्यूम का इशू है। वो है कि वॉल्यूम बहुत कम है पीसी या लैपटॉप में। पीसी में तो कंप्यूटर में आप वूफर्स या साउंड वगैरह और लगा लेते हैं, लेकिन लैपटॉप का मसला होता है। और चलिए मैं आपको इसका सलूशन बताता हूँ। वैसे तो यूट्यूब पे और भी वीडियोस अपलोड हुई भी हैं इसके बारे में, लेकिन मैं अभी इसका आपको एक सॉफ्टवेयर बताऊंगा जिसकी मदद से मुकम्मल सलूशन है इसका। और ये बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, मैं पर्सनली भी ये यूज़ करता हूँ। तो चलिए अभी क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। आप जो मर्जी ओपन करें। इस पे सर्च करते हैं साउंड बूस्टर और आपकी जो भी विंडो है उसी के बारे में सर्च करें। मेरी 8.1 है। आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, साउंड बूस्टर फॉर विंडो। आपकी जो भी विंडो है वही सर्च करें। मैंने ये ऊपर तो बहुत से दिए हुए हैं, लेकिन आपने स्क्रॉल करना है इसको। ये स्क्रॉल करके नीचे आना है, नीचे नीचे। और ये है लेटा सॉफ्ट साउंड बूस्टर फॉर विंडोज। ये 10.8.7 के लिए है, बिल्कुल फ्री है। और 64 बिट और 32 बिट के लिए है, दोनों के लिए है। या आप इसको यहाँ पे क्लिक करें और इधर से नीचे से आप देख सकते हैं डाउनलोड हियर पे क्लिक करें। बहुत ही छोटा इसका साइज है, 6.5 MB का है और ये इतनी जल्दी डाउनलोड होगा। ये देखें डाउनलोड हो गया। तो यहाँ से इसको ओपन करते हैं, इधर से ओपन करते हैं। ये इतनी जल्दी इंस्टॉलेशन भी इसकी कंप्लीट होती है। अभी ये देखें इधर ये लैंग्वेज का बोल रहा है। आप इधर ये 3-4 लैंग्वेज दी हुई हैं। हम इधर से इंग्लिश पे सिलेक्ट करते हैं। इंग्लिश ही है, पहले से हुई है। इधर से आप आगे नेक्स्ट और इधर से आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट नेक्स्ट और इंस्टॉल।